A very good morning to the team of Tarun Bharat, who have come to a very heritage college of the city, Gopal Krishna Gokhale College, which is in the heart of the Kolhapur city. And it is the only college established in 1950 by two founder members, legendary Shikshan Maharshi Principal M.R. Desai and Barrister Babasaheb Khardekar, who have founded and established this institute in the name of Shikshan Prasarak Mandal Kolhapur. Actually, we had 330 colleges across Maharashtra and Karnataka that time. And then it was later handed over to the local communities and also to the administration belonging there. Now in our institute, we are running many schools and colleges across Maharashtra and Karnataka. And this legacy of heritage is now being carried forward by my father, who is the secretary of this institute, Mr. Jay Kumar Desai, and my brother Daulat Desai, who is a patron council member, and my auntie, president of this institute, Shivani Desai, and myself, the chairman of this institute. We are handling all the institutes across Maharashtra and Karnataka. I am very happy and glad that Tarun Bharat team and the College Katta team have visited this heritage college and having a grand function for our students. Our college runs traditional courses like BA, BCom, BSc, BCA, BVoc, and many certificate advanced diploma courses for the students. And we are trying to enhance the quality of the students who have been kept out of purview of education. Our college organizes international conferences and deliberations for the students. We have arranged nearly 5 international conferences in Kolhapur city, and also in collaboration in Singapore we have conducted, in Dubai, and recently in Vietnam we have conducted a international conferences for students. Our alumni base is really very big base. Many stalwarts have been passed out from this institute. To name a few, I think Dr. D.Y. Patil Dada, he belongs to our college. And also Suresh Wadkar, Padmini Kolhapure, many of the stars and Bollywood actors or maybe politicians belong to our college. Also, many Arjun Award winners, Sahitya Academy winners, and also all the national and international award winners, alumni belong from our institute. Many international, multinational brands are coming here to conduct the campus interviews, like TCS, but Infosys, they are coming for maybe 10 years or more for our students, and we are giving them an opportunity to represent our college. We have many awards to our institution, like we have won a Shri Award for the greening of the college of Gopal Krishna Gokhale College in the campus, as well as we have Udyan Pandit Award, which was given by Government of Maharashtra. And very recently, last year in New York City, we had a Green College Award, and which was given by the UN committee members, and I had gone to receive that prestigious award. So we have many awards for this institute, and I'm really happy and glad that Tarun Bharat team have taken an initiative of College Katta and coming to the students and all our staff. The students and the staff members are very excited to play the function or maybe your games, whatever you're giving. So once again, congratulations to the team Tarun Bharat for coming to our college campus, and thank you very much. Namaskar. Kolhapur Shahracha Samajik Sanskrutik Krida Paramparemadhye Molache Yogdan Denare Mahavidyalay Mhanun Gopal Krishna Gokhale Mahavidyalay Olakhle Jate. Paramparik Shikshak Pranali Barobarat आधुनिक विज्ञान व तंत्रज्ञानावर आधारित नवीन शिक्षण प्रणाली गोपाळकृष्ण गोखले महाविद्यालयाने स्वीकारली असून संगणक कोर्सेच्या सुविधा सर्वसामान्य विद्यार्थ्यांना उपलब्ध करून दिलेल्या आहेत. त्याचबरोबर महाविद्यालयामध्ये NSS, NCC, स्पोर्ट्स, कल्चर आदीच्या माध्यमातून विद्यार्थ्यांच्या विविध कलागुणांना पैलू पाडण्याचं काम माझं महाविद्यालय करत आहे. नमस्कार, मैं आपका दोस्त और होस्ट विनायक बांदेकर दैनिक तरुण भारत समाचार पत्र की ओर से फिर से कुछ नए अंदाज के साथ, कुछ नए मनोरंजित प्रतियोगिताओं के साथ, कुछ ऐसे उभरते हुए कलाकारों को सारी दुनिया के सामने पेश करने के लिए तरुण भारत के जरिए कॉलेज कट्टा का ये कारवा लेके आए हैं इस महाराष्ट्र के एक शहर में.
जो बसा है पंचगंगा नदी के किनारे और जिस शहर पे माँ करवीर निवासिनी का कृपा दृष्टि है, जी हाँ वही खूबसूरत सा शहर कोल्हापुर, और उसी कोल्हापुर के शहर के बीच बसा ये गोपाल कृष्ण गोखले कॉलेज में। तो चलिए शुरुआत करते हैं तरुण भारत कॉलेज कट्टा। अच्छा मेरे पैरे यहाँ अंगूर नहीं खट्टा, दोस्ती यारी दुनियादारी कॉलेज का कट्टा। अच्छा मेरे प्यारे यहाँ अंगूर नहीं खट्टा, दोस्ती यारी दुनियादारी कॉलेज का कट्टा। उदासी को कील दे, रिश्ते नाते सील दे, कॉलेज की है दुनिया यार अपन की है सत्ता। यंग नहीं तो रस्ता ना, यंग नहीं तो रस्ता ना, क्योंकि ये है तरुण भारत कॉलेज कट्टा। वेल नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुस्वागत। यहां पर उपस्थित आप तमाम लोगों का, आप तमाम विद्यार्थियों का और सभी मान्यवरों का, मैं आपका दोस्त और होस्ट विनायक बांदेकर तरुण भारत कॉलेज कटा में आप सभी का तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। तो शुरुआत से मैं देख रहा हूं कि यहां के विद्यार्थी जो यहां पर बैठे हैं काफी पूरे जोश में है, और ये जोश दे के वाकई में बहुत ही अच्छा लगा। उन सभी जोशीले विद्यार्थियों के लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए आप सभी की। और वाकई में यही कहना चाहूंगा कि कॉलेज कट्टा के लिए आप जैसे जोशीले भरे विद्यार्थी हमें चाहिए, क्योंकि आप काफी सारे कॉलेज में हम लोग कॉलेज कट्टा कर चुके हैं, लेकिन इतना जोश हम लोगों को आज देख रहे तो सिर्फ पहली बार ऐसे गोखले कॉलेज में हम लोग इतना जोश देख रहे हैं। वाकई में बहुत ही मजा आएगा आज। और कहा जाता है कि किसी भी कहते हैं ना कि कोई भी प्रोग्राम शुरू करने से पहले थोड़ा वार्म अप करना जरूरी है, तो सभी लोगों से अनुरोध करना चाहूंगा जहां पे जिस कुर्सी पे बैठे हो वहीं पे थोड़ा थोड़ी देर के लिए खड़े हो जाओ, कि जहां पे आप खड़े हो दोनों हाथ यूं पकड़ने हैं, ऐसे दोनों हाथ, ऐसे दोनों दोनों हाथ ऐसे, ठीक है, और यूं हाथ आपको मूव करना है, ठीक है। तो एक म्यूजिक प्ले किया जाएगा और आपको सिर्फ वो म्यूजिक फॉलो करना है। जस्ट कैन वी हैव द म्यूजिक प्लीज। बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सभी लोग अपने अपने जगह पे बैठ सकते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आप सभी लोग एक बार जोरदार तालियों के साथ हम लोग यहाँ पे स्वागत करेंगे सेक्रेटरी श्री जय कुमार देसाई सर, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए आप सभी की। चेयरमैन साहब डॉक्टर मंजरी मोरे, इनका भी मैं तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। प्रिंसिपल सर डॉक्टर आर बी भुएकर, इनका भी मैं तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। और हमारे मेन स्पॉन्सर्स है टाइटन वॉच कोल्हापुर श्री जय कामत, इनका भी मैं तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो चलिए आज जैसे कि मैंने कहा कि कुछ
ऐसे कुछ कॉम्पिटिशन्स यहाँ पे ऑर्गेनाइज किए जाएंगे, जैसे कि मैंने कहा कि बिना टाइम वेस्ट किए आपको यहाँ पे आना है। तो आज के इस प्रोग्राम की शुरुआत, आज की इस प्रतियोगिता की शुरुआत हम लोग करने वाले हैं लड़कियों के जरिए, तो जिसके लिए मुझे 5 pairs यानी कि 5 pairs यहाँ पे जरूरी है, लेडीज गर्ल्स। तो प्लीज बिना वक्त जाया किए यहाँ पे मुझे 10 लड़कियां यानी कि 5 pairs स्टेज पे चाहिए। चलिए फास्ट, ओके ये पकड़िए, ठीक है। जरा गौर से सुनिए कि करना क्या है आपको। आपके जो पैकेट दिए गए हैं उसमें हर एक पैकेट में 10 balloons है, ठीक है। तो बलून्स को करना क्या है, एक पार्टनर बलून्स को फुलाएगा, उसमें हवा भरेगा, उसको बड़ा करेगा, और दूसरा पार्टनर उस पर बैठ के उसे फोड़ना है, ठीक है। अभी आप चुनो कि कौन फुलाएगा और कौन उस पर बैठ के फोड़ेगा, ठीक है। और सुनो मेरी बात, सुनो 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 मेरी बात, सुनो सुनो, एक मिनट, जैसे ही मैं कहूं स्टार्ट, आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। तो उस पर बैठ के फोड़ना है, तो बैठ के कौन फोड़ेगा आप ही डिसाइड कर लो, लेकिन खत्म होने के बाद, एक मिनट, खत्म होने के बाद बलून्स का जो रिम, ये जो रिम रहता है ना, इसको मत फेंकिएगा, ये आपके हाथ में पकड़ के रखिएगा, क्योंकि यही आपको रिम दिखाना है। ये जो रिम है ना, इसको फोड़ने के बाद इसे फेंको मत, अपने ही हाथ में पकड़ के रखो, ठीक है। सबसे पहले सभी बलून्स जो फोड़ेगा वो विनर होगा। यस रेडी, रेडी, ओके। तो यहाँ वी गो, 1 2 3 स्टार्ट। दोस्ती यारी दुनिया दारी कॉलेज का कट्टा, उदासी को कील दे, रिश्ते नाते सील दे। कम ऑन फास्ट। मेरे ख्याल से आप सभी की तालियां होनी चाहिए यार, इतना जबरदस्त वो खेल रहे हैं, आपके तालियों के बिना ये अधूरा है। कम ऑन एवरीबॉडी, एनकरेज देम, उसको फोड़ना है, उस पर बैठ के फोड़ना है। कम ऑन फास्ट, वेरी नाइस, कम ऑन फास्ट, क्या बात है, वेरी गुड। जोर से बैठना है, जब तक आप उस पर जोर से बैठोगे नहीं तब तक वो फूटेगा नहीं। वेरी नाइस, फास्ट। कॉलेज की है दुनिया यार, अपुन की है सत्ता, यंग नहीं तो रस्ताना, यंग नहीं तो रस्ताना। कम ऑन फास्ट, क्योंकि मैं फिर से कहना चाहूंगा, वो रिम याद में रखिएगा, वो आपको मेंटेन करना है और 10 rims पूरे लेके आने हैं। फास्ट, वेरी नाइस, कम ऑन, टू गुड। बहुत ही नजदीकी कॉम्पिटिशन है, मेरे ख्याल से एक कपल इसमें पूरे बलून्स फोड़ दिए, ऐसा मुझे लग रहा है, बहुत ही नजदीक है। फास्ट, जल्दी। क्या बात है, कम ऑन यार, एनकरेज देम, आप सभी की तालियां बजती रहनी चाहिए, इतना जबरदस्त वो कॉम्पीट कर रहे हैं यहाँ पे एक दूसरे को। क्या बात है, उदासी को कील दे, रिश्ते नाते सील दे। फास्ट, जल्दी। वाकई में सही ढंग से, मेरे प्यारे यहाँ अंगूर नहीं कट्टा, दोस्ती यारी दुनियादारी कॉलेज का कट्टा। हो गए 10, जिसके 10 हो गए वो मेरे पास आ जाओ यहाँ पे, जिसके 10 हो गए, दोनों साथ में। एक मिनट, सबसे पहले मैं देखना चाहूंगा, एक, कॉलेज की है दुनिया यार, अपुन की है सत्ता, यंग नहीं तो रस्ताना, यंग नहीं तो रस्ताना। 3, क्योंकि 4 है, 5, 6, 7, 8, 9 और 10, ओके, क्या बात है। सबसे पहले जिन्होंने बलून्स यहां पे फोड़े हैं वो है ये कपल, जोरदार तालियां होनी चाहिए फॉर द फर्स्ट विनर ऑफ तरुण भारत कॉलेज कटा। मैं आप दोनों का नाम जानना चाहूंगा। तेजू तंगोंगाने। ओके, और आपका नाम? नीलम सुरेश यादव। नीलम श्रेयस यादव, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए इन सभी कॉम्पिटिटर्स के लिए जिन्होंने वाकई में बहुत ही जबरदस्त यहां पे एक दूसरे को कॉम्पीट किया। तो चलिए आप जाके बैठ सकती हैं, बहुत ही खूब, बहुत ही प्यारा। एक मिनट, आप सभी जा सकते हैं, आप सभी लोग जा सकते हैं। पता नहीं आपने गौर किया कि नहीं, इस कॉम्पिटिशन में अगर सबसे ज्यादा मेहनत अगर किसी ने की होगी तो इस लड़की ने, पता नहीं इसका वजन ज्यादा कम था या कि बलून बहुत मजबूत था,
इतना कोशिश कर रही थी यार, पूरा जोर डाल रही थी जितना हो सके, इतना वजन से ज्यादा भी ये वजन डाल रही थी, लेकिन बलून फूटने का नाम नहीं ले रहा था। लेकिन ये इतनी तैयारी करके साथ आई है, सोचिए कि कॉस्ट्यूम और इतने ज्वेलरी उन्होंने पहनी है, फिर भी इनका वजन बड़ा नहीं है। जरा कुछ विटामिन या कुछ खाया करो ताकि आपका वजन बढ़ जाए। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, बहुत ही सही, बहुत ही मजा आया। तो चलिए अगले एक्टिविटी की ओर बढ़ते हैं। और हाँ, ये भी कहना चाहूंगा कि हर एक्टिविटी के लिए यहाँ पे आपके लिए सरप्राइज प्राइजेस भी दे जाएंगे। तरुण भारत की ओर से बहुत ही प्यारे प्यारे प्राइजेस यहाँ पे आयोजन किए गए हैं। और यही कहना चाहूंगा कि अगर आप सभी लोग वो प्राइजेस जीतना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा आप पार्टिसिपेट करें। और हाँ, आखिर में फिर से यही कहना चाहूंगा कि आखिर में यहां पे जज किया जाएगा कि लड़कियों ने ज्यादा प्राइजेस जीते हैं या फिर लड़कों ने ज्यादा प्राइजेस जीते हैं। कि जो भी जीतेंगे, यानी कि अगर समझो लड़कों ने ज्यादा प्राइज जीता, तो लड़कों के लिए, सभी के लिए, लड़कों के लिए एक बहुत ही बड़ा प्राइज है, एक सरप्राइज है। अगर लड़कियां जीत जाएंगी तो लड़कियों के लिए, यानी कि ज्यादा लड़कियां अगर जीत जाएंगी तो उनके लिए एक सरप्राइज प्राइज दिया जाएगा। ठीक है, तो लड़कियों की बारी हो चुकी है, अभी लड़कों की बारी है। तो लड़कों की बारी के लिए जो एक्टिविटी होगी उसके लिए मुझे कम से कम यहां पे एक 10 से 12 लड़के मुझे चाहिए। चलिए, तो बिना टाइम वेस्ट किए यहां पे 10 से 12 लड़के मुझे चाहिए फास्ट। आपके लिए एक छोटा सा गेम है, बहुत ही मजा आएगा आप सभी को। और मैं देख रहा था कि जब ये लड़कियां यहाँ पे बलून्स का जो गेम खेल रही थी, मैंने देखा कि आप सभी लोग बहुत एंजॉय कर रहे थे, बहुत हंस रहे थे कि लड़कियां कोशिश कर रहे हैं लेकिन बलून्स नहीं फूट रहे। तो अभी आपकी बारी है, आपको बलून्स नहीं फोड़ने हैं, कुछ और करना है। तो सबसे पहले एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक सर्कल फॉर्म कीजिएगा, सर्कल सर्कल पूरा सर्कल सर्कल। थोड़ा पीछे हो जाओ, थोड़ा पीछे हो जाओ, और आप इस तरफ आ जाओ, द लास्ट वन। एक दूसरे का हाथ पकड़ो, सर्कल सर्कल करो, पूरा बड़ा सर्कल करो। हाँ, जितना हो सके स्टेज के ऊपर ही, ठीक है, ओके। तो करना क्या है, हाथ खोलो जरा सा, ओपन करो, छोड़ो छोड़ो हाथ। कि करना क्या है, ये रिंग अंदर से हाथ डालो, नहीं नहीं हाथ तो डालो यार, ओके। कि करना क्या है, म्यूजिक प्ले किया जाएगा, और म्यूजिक प्ले करने के बाद इस रिंग से बिना हाथ छोड़े आपको पास होना है, आराम जाऊ शकता। आणि म्यूजिक प्ले केलं जाईल, ठीक है, आणि म्यूजिक कुठेही तो थांबवेल, कहीं पे भी म्यूजिक रुकेगा, और जिसके पास ही रिंग होगी वो आउट। अगर समझो दोनों के बीच में वो रिंग रहेगी तो दोनों आउट, ठीक है, ठीक है। शुरुआत करें, रेडी, 1 2 3 स्टार्ट। वेरी नाइस, क्या बात है, आराम से आराम से, जैसे कि मैंने कहा आराम से। वेरी नाइस, लवली, फास्टर। अच्छा मेरे पैरे यहां अंगूर नहीं खट, कम ऑन, फास्टर फास्टर, जल्दी। मैंने कहा कि म्यूजिक कहीं पे भी रुक सकता है, म्यूजिक कहीं पे भी रुक सकता है, तो जल्दबाजी ना करो। लवली लवली, क्या बात है, एक बार आपको वो ट्रिक समझ में आ जाएगी तो आप आराम से कर सकते हो। लवली, हाँ, वेरी गुड, आराम से आराम से आराम से। वेरी गुड, आराम से यार, ओके। द फर्स्ट पर्सन इज आउट, आप अपने अपने जगह पे जाके बैठ के सकते हैं, थैंक यू सो मच। स्टार्ट म्यूजिक, कॉलेज की है दुनिया यार, अपन की है सत्ता, कम ऑन फास्टर, यंग नहीं तो रस्ताना, क्योंकि ये है लवली लवली। सॉरी, चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है कभी कभार, ऐसे होता है। नेक्स्ट, कंटिन्यू, दोनों के बीच में रिंग प्लीज, तरुण
वेरी नाइस, कंटिन्यू कंटिन्यू, वेरी नाइस। बहुत ही सही जा रहे हो आप, बहुत ही सही, बहुत ही सही, बहुत ही सही। कम ऑन, फास्टर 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 म्यूजिक। थैंक यू सो मच। नहीं नहीं नहीं, इसका हाथ, आपका पैर अंदर था तो आप आउट हो चुके हो, आप आउट हो चुके हो। चलो थैंक यू सो मच। म्यूजिक लवली, कम ऑन फास्टर। जब तक आप उन्हें एनकरेज नहीं करोगे तब तक इन्हें भी मजा नहीं आएगा। आप सभी की तालियां यूं ही बजती रहनी चाहिए। लवली उदासी को कील दे, रिश्ते नाते सील दे। थैंक यू, आप दोनों भी जाके बैठ सकते हो। दोनों के बीच में वो रिंग था तो ओके कंटिन्यू। उदासी को कील दे, रिश्ते नाते सील दे, टेंशन है तो चिल मार, धड़कनों को फील दे। थैंक यू, आप उन्हें भेज सकते हो वापस। थैंक यू सो मच। चलिए मेरे ख्याल से आखिरी छह लोग बचे हैं। म्यूजिक हाँ नहीं नहीं, आपको एक चांस दिया जाएगा। कंटिन्यू कंटिन्यू, म्यूजिक कंटिन्यू। की है दुनिया यार अपन की है सत्ता, कॉलेज की है दुनिया यार अपन की है सत्ता। वेरी नाइस फास्टर। ओ थैंक यू सो मच। चलिए नेक्स्ट। नहीं तो रास्ता ना यंग, नहीं तो रास्ता ना, क्योंकि ये है। थैंक यू सो मच। आखिरी चार ओके थोड़ा सा। आप दोनों बैठ जाओ। थैंक यू सो मच। चलिए तो दो बचे हैं, दो घंटे एक मकान से हाथ पकड़ा, एक हाथ आता रिंग पास करा। चिन्मय और आपका नाम अमन। एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए चिन्मय और अमन के लिए। तो मैं आपको मैं सुनना चाहूंगा कि चिन्मय को कितने लोग सपोर्ट करें कि चिन्मय ही जीतेगा। जरा शोर मचाएंगे। और अमय को कितने लोग सपोर्ट करें कि अमय ही जीतेगा। तो चलिए देखते हैं कि इनमें से कौन जीतता है। इन द हियर वी गो म्यूजिक, कम ऑन विद द बीट्स ऑल टुगेदर। अच्छा मेरे पैरे यहां अंगूर नहीं खट्टा, दोस्ती यारी दुनियादारी कॉलेज का कट्टा। वेरी नाइस, कम ऑन फास्टर। अच्छा मेरे पैरे यहां अंगूर नहीं खट्टा, दोस्ती यारी दुनियादारी कॉलेज का कट्टा। दोनों के बीच में था, विल कंटिन्यू। हमको एक कोई तो चाहिए। ओके कंफ्यूजन कंफ्यूजन, नो प्रॉब्लम। ओके की है दुनिया यार अपन की है सत्ता, कॉलेज की है दुनिया यार अपन की है सत्ता। यंग नहीं तो रसना, यंग नहीं तो रसना, क्योंकि ये है तरुण भारत कॉलेज कट्टा। ओ तो हम लोग विनर मिल चुके हैं, तो जोरदार तालियां होनी चाहिए फॉर द विनर अमय जी के लिए, जिन्होंने जी हाँ ये कंपटीशन या फिर ये एक्टिविटी जिन्होंने जीती है। आपका पूरा नाम मैं जानना चाहूंगा। अमन हुमायूं सैयद। अमन हुमायूं सैयद। हुमायूं सैयद, तो अमन सैयद के लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए आप सभी की। वाकई में बहुत ही खूब। थैंक यू सो मच। आप बैठ सकते हैं। तो अगला कॉम्पिटिशन जो है वो है स्पीच कॉम्पिटिशन। तो मैं यहाँ पे स्पीच कॉम्पिटिशन के लिए चार पार्टिसिपेंट्स को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। इसमें से दो लड़कियां फिर दो लड़के भी हो सकते हैं। चलिए तो इस कंपटीशन को शुरुआत करने से पहले एक बात कहना चाहूंगा। काफी सारे लोग ये कंफ्यूज होंगे कि प्रोग्राम महाराष्ट्र में है, कोल्हापुर में है, लेकिन ये बंदा हिंदी में बात क्यों कर रहा है। ऐसे कुछ कमेंट्स भी आए थे, तो उन तमाम कंफ्यूजन को मैं दूर कर देता हूं।
क्योंकि सही से कि आप सभी लोग जानते हैं कि तरुण भारत कॉलेज कट्टा जो है सोशल मीडिया पे, जैसे कि यूट्यूब पे हो, फेसबुक पे हो, इंस्टाग्राम पे हो या फिर ट्विटर पे हो, हर एक पे रिले किया जाता है। ये ना सिर्फ महाराष्ट्र में, ना सिर्फ कर्नाटका में, ना सिर्फ गोवा में, पूरी दुनिया में ये वीडियो घूमती है। काफ़ी सारे लोग, करोड़ों लोग आपको देखेंगे। मराठी तो हम लोग जानते हैं, लेकिन जो लोग साउथ में रहते हैं, जो लोग नॉर्थ में रहते हैं, जिनको मराठी नहीं आती, तो उनके लिए हम लोग ये राष्ट्रभाषा का उपयोग करते हैं ताकि सभी लोग ये प्रोग्राम एंजॉय कर सके, सभी लोग आपके हुनर को देख सके, सभी लोग आपके कला का प्रदर्शन यहाँ पे देख सके। इसीलिए हम लोग ये प्रोग्राम जो है हिंदी में रिकॉर्ड करते हैं या फिर हिंदी में इसको एंकरिंग करते हैं। मराठी मलाई येतं, मी ही मराठी माणूसच आहे, मी ही तुमचाच माणूस आहे, ओके, ठीक आहे। पण जसं मी तुम्हाला सांगितलं की पूर्ण भारतामध्ये हा कार्यक्रम बघितला जातो, त्यासाठीच हा कार्यक्रम आपण हिंदीमध्ये करीत आहोत। तर चलिए चलते हैं और शुरुआत करते हैं आज के इस प्रोग्राम का जो कॉम्पिटिशन है। जैसे कि मैंने कहा कि स्पीच देना है, स्पीच देना है आपके फाउंडर ऑफ द कॉलेज, जो आपके कॉलेज के जो फाउंडर है उनके बारे में आपको स्पीच देना है। ओके, स्टार्ट। गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल, माय नेम राज रमेश गुजनाळे। सो टुडे आई एम गोइंग टू स्पीक द फाउंडर ऑफ गोपाळ कृष्ण गोखले कॉलेज, शिक्षण प्रसारक मंडळ्स, गोपाळ कृष्ण गोखले कॉलेज, फाउंडर ऑफ दिस कॉलेज खर्डेकर सर। दिस कॉलेज इज नोन इन ऑल ओवर द कोल्हापूर, which is at the central city of our Kolhapur. There are many fields in this college like commerce, science, arts, BA, BCA, etc. The motive of this college by which the founder had given to this Bahujan Hitaya Bahujan Sukhaya, by this sentence is for that the people who are economically less, they can take the education in this college. And I am so happy that our founder had given this sentence to this college, that is Bahujan Hitaya Bahujan Sukhaya, which is very important nowadays. Because of this sentence, we can imagine the message of this founder to give to people education, to all the people and all students. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. चला पहला तुमचं नाव आणि त्यानंतर तुम्ही सुरू करू शकता। मैं 11 कॉमर्स में पढ़ती हूँ। आज मैं आप सबको अपने कॉलेज के बारे में जानकारी बताने वाली हूँ। हमारे कॉलेज की शुरुआत गोपाल कृष्ण गोखले कॉलेज सर गोपाल कृष्ण गोखले जी ने की थी। देसाई सर इस कॉलेज के प्रिंसिपल ट्रस्टी है और इस कॉलेज के अब प्रिंसिपल भुएकर सर जी हैं, डॉक्टर भुएकर सर जी। इस कॉलेज के चेयरमैन मैडम डॉक्टर मंजरी मैम है और जिन्होंने इस कॉलेज की शुरुआत की। सो थैंक यू वेरी वेरी सो मच सर कि आपकी वजह से हजारों स्टूडेंट आज इस कॉलेज में पढ़ रहे हैं, इस कॉलेज से आगे बढ़ रहे हैं। इस कॉलेज की वजह से हम सबको अच्छी उम्मीदें, अच्छी कलाएं सीखने को मिल रही है। सो थैंक यू सो मच सर। थैंक यू सो मच। चलिए नेक्स्ट। टू द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, शिक्षण प्रसारक मंडळ्स, गोपाळ कृष्ण गोखले कॉलेज। हॅलो एव्हरीवन, अ व्हेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मायसेल्फ श्रीराम बाळकृष्ण खाडे from FYBSE from Gopal Krishna Gokhale College, standing over here for telling you or giving information from our college, Gopal Krishna Gokhale College. Gopal Krishna Gokhale College was founded by Sir Mr. M.R. Desai Sir and Barrister Balasaheb Khardekar Sir. They founded this college for establishing these college branches in whole over Maharashtra. Our college has many branches in all over Maharashtra. And our these cities branch called as Gopal Krishna Gokhale College. Our college principal was Sir Bhuvekar Sir, and chairman of our college is Manjiri More Ma'am. Our college field has many faculties such as arts, commerce, science, 11th, 12th plus graduation with post graduations with MSc and BSc.
From these fours, we have BSc, BCom, BA, these three fields. With this, we have post-graduations, and with them, we work vocational courses such as hospitality, nursing, diploma in zoology, with many more fields which we have, and this makes very much brightful and things for us which are necessary, and we hope college works for us in future brightness, and we also keep our college at top and gives brightness to our college. So thank you so much. तो चलिए अगले कंपटीशन की ओर बढ़ते हैं और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को मजा आ रहा होगा. तो अगला कंपटीशन है गाना. गाना हर किसी को अच्छा लगता है. जब म्यूजिक सुनते हैं तो बच्चा भी, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है. जब म्यूजिक सुनते हैं तो नौजवान तो झूमने लगते हैं, नाचने लगते हैं. जब म्यूजिक सुनते हैं तो बुजुर्ग भी, वो भी खुश हो जाते हैं. म्यूजिक काफ़ी सालों से हम लोग सुनते आ रहे हैं. म्यूजिक हम सब की ये मूड चेंज करता है. अगर समझे, अगर हम कुछ टेंशन में रहे, म्यूजिक सुनेंगे तो टेंशन भाग जाएगा. समझो अगर हम उदास है तो म्यूजिक सुनेंगे तो उदासी भी दूर हो जाएगी. तो हर गम के लिए हो या फिर खुशी के लिए हो, म्यूजिक होना लाजमी है. तो चलिए, म्यूजिक की जब बात कर रहे हैं तो कॉम्पिटिशन भी म्यूजिक का ही होगा. मैं बात कर रहा हूँ सिंगिंग कॉम्पिटिशन. तो सिंगिंग कॉम्पिटिशन के लिए यहाँ पे मुझे तीन लड़कियां और तीन लड़के मुझे यहां पे चाहिए. चलिए फास्ट. तो जैसे कि कहा जाता है कि लेडीज फर्स्ट, तो हम लोग आप ही से शुरू करेंगे. यहां पे आ जाइए. आपको जो भी कंफर्टेबल लैंग्वेज, मराठी हो, हिंदी हो या कोई और लैंग्वेज हो, जो आप कंफर्टेबली गा सकती हैं, बिंदास. ठीक है, सबसे पहले आप अपना नाम बताइएगा. माइक थोड़ा नजदीक पकड़िएगा एंड यू कैन स्टार्ट. ओके, माझे नाव आहे खुशबू शब्बी सत्यगिरी. मी तुम्हाला आज मेरा दिल ये पुकारे आजा, मेरे गम के सहारे आजा, भीगा भीगा है समा ऐसे में है तू कहा, मेरा दिल पुकारे आजा. क्या बात है, क्या बात है यार, इतनी सुरीली आवाज थी, लेकिन जैसे ही वो यहाँ पे आई वो इतनी टेंशन में थी. आइया मैं शुरू कर आई सर, इतनी वो घबरा रही थी, लेकिन जैसे ही उन्होंने शुरू किया, वाकई में दोस्तों, वाकई में. और हम रोज ये काम करते हैं, प्रोफेशनली हम यही करते हैं. काफ़ी सारे लोगों को मैं सुन चुका हूँ, काफ़ी सारे आवाज़ें मैं सुन चुका हूँ. दो दिन पहले ही आप सभी लोगों ने अगर वीडियो देखा होगा तो बेलगाम में केतकी माटेगांव कर आई थी. जैसे कि आप सभी लोग उनसे वाकिफ है, बहुत ही बड़ी सिंगर है. उनकी आवाज़ और इनकी आवाज़ अगर मैं कंपेयर कहूँ तो थोड़ा सा फर्क है. तो जोरदार तालियां होनी चाहिए इस मधुर आवाज़ के लिए. थैंक यू सो मच. चलिए एक मिनट. चलिए अभी आपकी बारी है, आपका नाम और उसके बाद गाना. एक मिनट उसको शुरू तो करने दो. माझं नाव समर सोनोने, मी 11वी आर्ट्स मध्ये शिकत आहे आणि मी गाणं म्हणणार आहे तू मान मेरी जान. क्या बात है, बहुत ही सही. ओके, मैं तेरी आंख में उदासी कभी देख सकता नहीं, तुझे खुश मैं रखूंगा सोनिया. मैं तेरे होठों पे खामोशी कभी देख सकता नहीं, सारी बातें मैं सुनूंगा सोनिया. तेरे दिल से ना कभी खेलूंगा,
सारे रा सफरे मैं तुझको दे दूंगा मेरी जान, तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगना ना जिया तेरे बगैर, तू मान मेरी जान, मैं तुझ जाने ना दूंगा, मैं तुझको अपनी बाहों में छुपा के रखूंगा, तू मान मेरी जान, मैं साया बन के साथ तेरी रहना 24 घंटे, मैं रहना 24 घंटे तेरे बिना नहीं लगता नहीं, मैं आंखों से चुरा हूँ ज्यादा तेरे 24 घंटे, मैं तेरे 24 घंटे तेरे बिना नहीं लगता नहीं, मेरी बाहों में आके जू जाता नहीं, ऐसे रब से मैं मांगू दुआ, तेरे दिल से ना कभी खेलूंगा, सारे रा सपरे मैं तुझको दे दूंगा, मेरी जान तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगदा ना जिया तेरे बगैर, तू मान मेरी जान, मैं तुझ जाने ना दूंगा, मैं तुझको अपनी बाहों में छुपा के रखूंगा, तू मान मेरी जान। क्या बात, क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही खूब, बहुत ही जबरदस्त। और मेरे ख्याल से मैं आपका नाम फिर से जानना चाहूंगा, समर्थ। मेरे ख्याल से समर्थ के काफी सारे फैंस हैं यहां पे, समर्थ के मेरे ख्याल से काफी सारे फैंस हैं। जैसे ही समर्थ ने यहां पे कहा कि गाना शुरू किया, काफी सारे लोग इनको इनकरेज कर रहे थे, काफी सारे लोग इनका साथ दे रहे थे, और यही होती है दोस्ती। जो अपना दोस्त इस मंच पे आए तो उसको सपोर्ट करना और उसकी पूरी तरह से साथ देना, यही इसको कहते हैं दोस्ती। और आपकी ये दोस्ती समर्थ के साथ सदा यूं ही बरकरार रखिएगा, यही कहना चाहूंगा। थैंक यू वेरी मच समर्थ, थैंक यू वेरी मच, आप अपने जगह पे जा सकते हैं। चलिए, माझं नाव समीक्षा पाटील, 11वी सायन्स मध्ये। तू ही हकीकत, उस जगह पास हो के ना हो तू है रूबरू, रूबरू तू हम सफर, तू हम कदम, तू हम नवा मेरा, तू हम सफर, तू हम कदम, तू हम नवा मेरा, आ तुझे के और भी कर लूं मैं करीब, क्या बात है, बहुत ही खूब, बहुत ही सही, थैंक यू सो मच। ओके, नेक्स्ट, अगला कॉम्पिटिटर आपके सामने यहां पे आ रहा है। यस, स्टार्ट। नमस्कार मित्रांनो, माझं नाव सुशांत शिंगे, मी बाहुबली वन, बाहुबली वन मधलं महादेवाचं गाणं एक आहे ते मी प्रस्तुत करू इच्छितो। जरा लिरिक्स बिरिक्स चुकलं की मनावर घ्या, लिरिक्स बिरिक्स चुकलं की जास्त मनावर घेऊ नका। जठाग ठाग संभ्रमध मंगिलिंग निर्चरी विलोलनी जिवल्लरी विराजमान मूर्तनी, धगत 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 ज्वलल बाट भड्ड पावती किशोर चंद्र शेखरे रति प्रतिश्रणम ममा, कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया, उसकी बुझाएं बदले कथाएं,
भागीरथी तेरी तरफ शिवजी चल देख जरा ये विचित्र माया। धरांधर इंद्र नंदिनी विरास बंधु बंधु रघुगंत संतति प्रमोद मान से मान से विकाट दक्ष धोरणी दिरुर्धरुर्धरा परि दचित्ति दंबरे मनोविनोदने तु वस्तुरी जठा भुजंग पिंगल स्थूलस्वनामनि प्रभा मलंग कुंकुमंग विपर्तुभु भर्तरी मदांग सिंधुर स्फुरत्व उत्तरी उमेदुने मनोविनोद मंदुर विपर्त भर्तु भर्तरी। छत्रपति शिवाजी महाराज की जय। भवानी थैंक यू सो मच। वाकई में दोस्तों एक से बढ़कर एक कॉम्पिटिटर थे, एक से बढ़कर एक कॉम्पिटिशन था। और मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं हूं तो ये कॉम्पिटिशन जो है जज के लिए जरूर थोड़ा तगड़ा जाएगा, क्योंकि ये चार थे लेकिन चारों 40 के बराबर थे। वाकई में बहुत ही टफ कॉम्पिटिशन था। और मेरे ख्याल से आप नहीं, आपने जो गाना पेश किया, आपके आवाज सुनने के बाद ऐसा मुझे लगा कि आप कैलाश खेर के बहुत बड़े फैन हो, क्योंकि ये गाना जो है कैलाश खेर जी ने गाया था और आपकी भी आवाज कहीं ना कहीं उनसे मिलती है। अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे तो जरूर कैलाश खेर 2 आप जरूर बनोगे, ऐसा मुझे लगता है। वाकई में बहुत ही सही। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार सुनना चाहता हूं कि कितने लोगों को लगता है कि ये कॉम्पिटिशन लड़कियां ही जीतेगी, जरा जोर आवाज करेंगे। और कितने लोगों को लगता है कि ये कॉम्पिटिशन लड़के ही जीतेंगे? ओके, देखते हैं आखिर में, अभी रिजल्ट्स आने बाकी हैं। कॉम्पिटिशन तो हो चुका है, मेरे ख्याल से अभी टैली की जाएगी और आखिर में उसके बारे में यहां पे अनाउंसमेंट की जाएगी। लेकिन अभी भी काफी सारे कॉम्पिटिशन है, अभी भी काफी सारी एक्टिविटीज है। आगे बढ़ते हैं, फिर से एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए इन सभी कॉम्पिटिटर्स के लिए। थैंक यू सो मच। तो ऐसा आप में से कोई है, किसी को पैशन है गिटार का, कीबोर्ड्स का, या फिर हारमोनिका यानी कि मेलोडी का, उस पर बजाने का, यानी कि अगला जो कंपटीशन है वो इंस्ट्रूमेंटल कंपटीशन है। तो कीबोर्ड, गिटार या फिर माउथ ऑर्गन, जो भी आपको लगे कि हाँ मैं इस इंस्ट्रूमेंट पे कोई म्यूजिक प्ले कर सकता हूँ, तो ऐसा अगर कोई म्यूजिशियन है आपके बीच में तो उससे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो इस मंच पर आए। नमस्कार, मेरा नाम कैडेट कुमार सिंह मैं संजय, और आज मैं शोले मूवी की वो धुन है ना अमिताभ बच्चन बजाता है वो बजाने वाला हूँ। बहुत ही प्यारी सी धुन इन्होंने बचाई। और एक बात मैं पूछना चाहूंगा, ये धुन कौन सी मूवी की थी? उन्होंने बताया शोले की। शोले में ये धुन कब बजाई गई थी, वो सीन क्या था आप जानते हैं? ये जो धुन आपने सुनी शोले में कब फिल्माया गया था, ये धुन कब बजाई गई थी और किसने बजाई थी? नहीं, चलिए आप में से अगर ये बता सके तो उसके लिए मैं अभी ऑन द स्पॉट एक प्राइज देऊंगा।
अगर आपने सही सही बताया, अगर कोई जानता है तो हाथ ऊपर कीजिएगा, मैं आपके पास आ जाता हूं। ऐसा कोई है जो जानता हो कि ये धुन फिल्म में कैसे पिक्चराइज किया गया था, कैसे फिल्मिंग किया गया था, किसने बजाई थी? कभी क्या था सीन, क्या था? अरे वाह क्या बात है, इन्होंने बिल्कुल सही कहा है। इन्हीं की आवाज में सुनिए कि यह सीन क्या था। ओके आप फिर से वही बताइएगा कि यह सीन कब, यह म्यूजिक बजाया गया था, कहां पे था और सीन क्या था? रात में ठाकुर बलदेव सिंह के घर में अमिताभ बच्चन ने बजाया था। नाम पता नहीं मुझे। इन्होंने बिल्कुल सही कहा, ठाकुर बलदेव सिंह के घर पे, यानी कि संजीव कुमार बिना हाथ के जो ठाकुर होते हैं शोले के, उन्हीं के घर पे अपनी प्रेमिका यानी कि जया बच्चन जी को देखते हुए वो अमिताभ जी धुन बजाते हैं और वही धुन उस कॉम्पिटिटर ने यहां पे पेश किया। आपको मैं नाम जानना चाहूंगा। समर्थ खड़के। समर्थ के लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। और समर्थ, जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था, आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट है हमारी तरफ से, जोरदार तालियां होनी चाहिए समर्थ के लिए। थैंक यू समर्थ, थैंक यू वेरी मच। देखिए कहा था मैंने कि हर एक में, जी हाँ हर एक में वो कलाकार छिपा होता है, सिर्फ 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 उसको थोड़ा थोड़ा, जी हाँ थोड़ा एनकरेज की करने की जरूरत है। चलिए तो हम लोग अगले कंपटीशन की ओर बढ़ते हैं। हियर वी गो, आप कुछ कहना चाहोगे? सबसे पहले तो आपका नाम बताइएगा और उसके बाद आप कुछ कहना चाहोगे तो आप कह सकते हो। माझा नाव अनुज कामत, एक ट्यून प्ले करना रे, त्यासाठी सगळे उभे रहा, राष्ट्रगीत है आपले। जी हाँ, जैसे कि इन्होंने कहा कि ये ट्यून जो है राष्ट्रगीत का ट्यून ये यहाँ पे प्ले करने वाले हैं, तो उसे हम लोग सम्मान देने के लिए, यस या बिको सो मच। बोलो भारत माता की। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए अगले एक्टिविटी की ओर बढ़ते हैं। तो अभी मैं अभी जितने भी लोग यहां पे बैठे हैं, आप हर एक इस एक्टिविटी में भाग ले सकते हैं। तो बहुत ही आसान से एक्टिविटी है, बहुत ही आसान सा ये कॉम्पिटिशन है। ओके तो आपको कुछ टाइम दिया जाएगा। ओके तो उस टाइम में आपको वो एक्टिविटी पूरी करनी है। तो गौर सुनिए कि करना क्या है। सभी लोग सबसे पहले तो अपने अपने मोबाइल्स, जो आपके हाथ में मोबाइल्स होंगे वो मोबाइल्स अपने अपने हाथ में लीजिएगा प्लीज। एवरीवन रेडी, मोबाइल्स एवरीवन, सभी अपने अपने मोबाइल्स के साथ रेडी है? यस ठीक है। तो करना क्या है कि आपके कैमराज ओपन कीजिएगा। सबसे पहले सेल्फी कैमराज ऑन कीजिएगा, अपने सेल्फी कैमराज। तो आपको करना क्या है मैं आपको बोलता हूं। आपको टाइम दिया जाएगा एक मिनट का, यानी कि 60 सेकंड का, एक मिनट का टाइम दिया जाएगा। उस एक मिनट में आपको अलग अलग लोगों के साथ, मैं फिर से दोहराना चाहूंगा, उस एक मिनट में आपको अलग अलग लोगों के साथ विथ एक्सप्रेशंस, विथ स्माइल, विथ पाउट आपको फोटोज लेने हैं, क्लियर होने चाहिए। ओके और आपका टाइम होता है शुरू या स्टार्ट। कम ऑन एवरीबॉडी। जैसे कि मैंने कहा कि अलग अलग लोगों के साथ, मैंने कहा सिर्फ दो चेहरे दिखने चाहिए, मुझे ग्रुप में नहीं चाहिए। मैं फिर से दोहराना चाहूंगा, मुझे ग्रुप में नहीं चाहिए। मैं फिर से दोहराना चाहूंगा, मुझे ग्रुप में नहीं चाहिए अलग अलग चेहरे।
विद एक्सप्रेशंस और क्लियर फोटोज होने चाहिए। और मेरे ख्याल से अगर मैं कहूँ तो लड़कियां वाकई में सही मायने में जिस तरह से वो फोटोज लेने हैं सही ढंग से वो खेल रही है। वेरी नाइस, कम ऑन। अपनी जगह छोड़ोगे तभी आप ये कॉम्पिटिशन जीत पाओगे। जब तक आप अपनी जगह नहीं छोड़ोगे तब तक आप अपनी कॉम्पिटिशन नहीं जीत पाओगे। क्या बात है, वेरी नाइस, कम ऑन फास्टर, जल्दी, ओके, वेरी नाइस, कम ऑन जल्दी, वी हैव लास्ट 15 सेकेंड्स, आखिरी 15 सेकेंड बचे हैं, आखिरी 15 सेकेंड्स, लास्ट 15 सेकेंड्स, फास्टर, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, स्टॉप। ओके, टाइम खत्म हो चुका है तो अपने अपने जगह पे बैठ जाए प्लीज, अपने अपने जगह पे बैठ जाए। तो अभी करना क्या है कि जितने भी सेल्फीज आपने इस 60 सेकेंड में या फिर इस एक मिनट में लिए हैं आप उसे काउंट कीजिएगा। मैं बोलता हूं कि आगे क्या करना है, उसे गिनना है कि कितने आपने सेल्फीज लिए और मुझे बताइएगा। 6, 17, 17 से ज्यादा कोई है? 12 नहीं, 17 से ज्यादा कोई है? कोई है 17 से ज्यादा? 48, 49, आताच घेतलायस ना? मी म्हटलं होतं की सेल्फी म्हणजे दोन चेहरे दिसायला हवेत, पूर्ण ग्रुप नाही। तसं बघितलं तर बरेच लोक आहेत, मग हुशार आहे समर्थ। आणि कोणी आहे का 17 से ज्यादा? कोई है? कोई है 17 से ज्यादा? 17 से ज्यादा कोई है यहां पे? आई थिंक नो वन 17 से ज्यादा कोई नहीं है। आई थिंक वी हैव फाउंड द विनर। तो मैं आपका नाम जानना चाहूंगा जिन्होंने एक मिनट में 17 सेल्फीज यहां पे लिए। क्या मैं मोबाइल देख सकता हूं? आपकी गैलरी ओपन करेंगे प्लीज? ओके, लेट मी चेक। यस, इट्स 17 सेल्फी। जैसे कि मैंने बताया था कि एक्सप्रेशंस विथ स्माइल विथ पाउट उसके हिसाब से इन्होंने वाकई में सही किया है। एंड यस, जोरदार तालियां होनी चाहिए। आपका पूरा नाम मैं जानना चाहूंगा। परिनाज मुजावर। परिनाज के लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए आप सभी की। कम ऑन एवरीबॉडी। आजा मेरे प्यारे यहां अंगूर नहीं कटता। नहीं, मुझे पूरा कॉन्फिडेंट था इस कॉम्पिटिशन के बारे में। मुझे पूरा कॉन्फिडेंट था शुरू करने से पहले ही। मुझे सही ढंग से पता था कि ये कॉम्पिटिशन जो है लड़कियां ही जीतेगी। तो चलिए वी मूव ऑन फॉर द नेक्स्ट कॉम्पिटिशन। लेकिन नेक्स्ट कॉम्पिटिशन की जाने से पहले उसके आगे और एक कॉम्पिटिशन होगी जो भी प्रॉप एक्टिविटी, यानी कि आपको कुछ प्रॉपर्टीज दिए जाएंगे। अलग अलग प्रॉपर्टीज हमारे पास है, जैसे कि हैट है, छाता है, गॉगल्स है। तो वो प्रॉपर्टीज आपको चुननी है और उसी प्रॉपर्टी को यूज करके आपको एक एक्ट, आप गाना गा सकते हो, डांस कर सकते हो या फिर जोक कर सकते हो, लेकिन उसमें उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल होना जरूरी है, ये याद रखिएगा। तो वो प्रॉपर्टी आपको चूज करनी है और उसके लिए मुझे यहां पे 3 लड़कियां और 3 लड़के, यानी कि 6 लोग मुझे यहां पे चाहिए। चलिए फास्ट, ओके। तो चलिए, जैसे कि मैंने कहा कि हमारे पास प्रॉपर्टीज है हैट, गॉगल और पॉम पॉम्स जिसे हम लोग कहते हैं, चीयर लीडर्स, चीयर गर्ल्स जो हाथ में यूज करती हैं वो है, और छाता है। तो ये कॉम्पिटिशन, यानी कि इस प्रॉपर्टीज को आपको यूज करके आपको परफॉर्म करना है, अलग अलग इंडिविजुअल। तो उसके नाम इस चिट में लिखे गए हैं। तो एक चिट उठानी है, उसमें जो भी प्रॉपर्टी लिखी होगी आपको उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके आपको परफॉर्म करना है। इसका मतलब ये नहीं कि डांस करना है, कुछ भी कर सकते हो आप। रेडी? चलिए सबसे पहले ओपन करो। ओके, तो आपका नाम? अंकिता पायम। अंकिता के लिए जजेस प्लीज नोट, पॉम पॉम आया है। ओके, याद रखिए आपका
प्रॉपर्टी ये है पॉम पॉम, ओके ठीक है. नेक्स्ट आपका नाम स्वरांजलि. स्वरांजलि के लिए जजेस प्लीज नोट इट हैट, आपका प्रॉपर्टी है हैट, आपको हैट इस्तेमाल करना पड़ेगा ठीक है. ओके देखते हैं. ओके फिर से हैट, आपका नाम रामेश्वरी. रामेश की वरी के लिए की भी हैट आई है यहां पे, चलिए नो प्रॉब्लम. बहुत सोच समझ के उठा रहे हैं. ओके चलिए देखते हैं कि इनके हाथ क्या लगा है. गॉगल्स इनके लिए आए हैं तो गॉगल्स का इस्तेमाल आपको करना है. ओके चलिए नेक्स्ट. ओके लेट मी सी क्या है आपके लिए. पॉम्पॉम्स आए हैं इनके लिए तो जिस आपका नाम मैं जानना चाहूंगा. जिशान. जिशान के लिए पॉम्पॉम्स आए और आपका नाम अजिंक्य. अजिंक्य के लिए, अजिंक्य के लिए गॉगल्स आए हैं. ओके द लास्ट. गॉगल तो आपका नाम समर्थ. समर्थ के लिए भी गॉगल आए हैं. तो ये आपके प्रॉपर्टीज है, इसे याद रखिएगा. उससे पहले आपको टाइम है, अभी भी आपको एक दो तीन मिनट टाइम मिल जाएगा कब तक हम लोग और एक कंपटीशन यहां पे लेंगे, तब आप प्रिपेयर कर सकते हैं क्योंकि आपको करना क्या है ठीक है. आप अपने अपने जगह पे जाइए, तैयारियां कीजिए, उसके बाद में आपको बुलाऊंगा विद प्रॉपर्टीज के साथ ठीक है. चलिए तो अगले कॉम्पिटिशन की ओर बढ़ते हैं, इनको टाइम यहां पर दिया जाएगा. चलिए तो अगले कॉम्पिटिशन की ओर बढ़ते हैं. अगला कॉम्पिटिशन ये है जो काफी सारे लोग इस एक्टिविटी के जरिए, इस कंपटीशन के जरिए दूसरे को हंसाते हैं, किसी और की नकल करना यानी कि मिमिक्री करना. अगर आप में से कोई है जो कह सकता है कि मैं मिमिक्री कर सकता हूं या फिर कर सकती हूं, तो ऐसा आप में से कोई है जो मिमिक्री एक्ट कर सकता है, जिसके लिए मुझे यहां पे फिर से वही छह लोग यहां पे चाहिए, तीन लड़कियां और तीन लड़के. आई थिंक जजेस अगर आपकी इजाजत हो तो हम लोग इसे शुरू कर सकते हैं. ओके नमस्कार, मैं आज तुम्हारा सर्वांना माझ्या मैत्रिणीची मिमिक्री करून दाखवणार आहे. मैत्रिणीचं नाव आहे रिचा कदम. तू बार एक मिनिट अजूनही कुणाला तिचं नाव समजलं नाहीये. तिचं नाव आहे रिचा कदम. ओके ती डेली रुटीनला जे जे डायलॉग्स म्हणत असते पण ते होत नाही, अजिबात ते डायलॉग होत नाहीत. आणि ते जे जे काय बोलणार आहे ती बोलते ते मी करून दाखवणार आहे. म्हणलं चल ना, तिचं टोपण नाव आहे समीक्षा, आम्ही तिला समू म्हणतो. म्हणलं चल ना समू, जरा कुठेतरी फिरायला जाऊया. चल म्हणते, गेल्यावर म्हण अरे यार नको, कोणतर बघल जा, मी कोणाच्या पाहायला घाबरत नाही. कोणतर बघल आईलाच आईने माझे काका. ती इतकी घाबरते इतकी घाबरते. मी म्हणलं यार कुठेतरी फिरायला जायचं आहे कुणाकडे, तर काय तर एन्जॉय करूया, काय करायचं आता, हे कार्यक्रम असं झाला, हे कार्यक्रम तसं झाला. ए चल, मी कोणाला भीत नाही, मी आहे की कशाला टेन्शन घेतीस, आई नाही मला कंटी मारलीच कशी म्हणत्या. अरे मिस गोखलेला मी फर्स्ट रनर अप आले, म्हणते माझ्यामुळे चायना झाली, माझ्यामुळे चायना झाली. नाही खरं तिनं मला सपोर्ट केलता, पण जे मी स्टेजवरती ब्लॉक करत होते तेव्हा तिचा आरडाओरडा अक्षरशः मला स्टेजच्या मागायकडे येत होता. आणि समूसारखी मैत्रिणी सगळ्यांना मिळायला पाहिजे. समूसारखी मैत्रीण भेटणं अख्ख्या कोल्हापुरात मुश्किल आहे. ती जे वागते बोलते करते शप्पर. सो लव यू समू, लव यू सो मच रिचा, थँक यू. जरा समू जरा येशील का स्टेजवरती, कारण आमच्या कॅमेऱ्यामध्ये पण तुझा चेहरा येऊ दे ना, की जी त्याच्याबद्दल बोलतीये. आता समज जर समूह जर तुला बोलवत असेल शेजवरती, तर ती कशी बोलवेल तिच्या स्टाईल मध्ये? ते माईक मध्ये सांग ना. खाली क्या बात है, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए इन दोनों के लिए. जैसे कि आपने देखा कि इन दोनों की दोस्ती इतनी गहरी है कि ये दोनों एक दूसरे में घुल मिल गए हैं, और इसीलिए तो इतने घुल मिल गए हैं कि एक दूसरे को ये एक्ट कर सकते हैं. और जैसे ही उसने कहा अपने दोस्त को आने के लिए, वो बिना शर्माए इस मंच पे अपने दोस्त का साथ देने यहाँ पे आ गई. थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू.
चलिए मैं तब तक आप सभी से एक सवाल पूछना चाहूंगा। जैसे कि आपने कहते ना कि खाली जगह भरो, फिल इन द ब्लैंक्स, या फिर मराठी में कहूं तो रिकामी जागा भरा, तो ऐसे एक सेंटेंस है मेरे पास, गौर से सुनिएगा और आपको हर एक सेंटेंस में एक वर्ड फिल करना है, ठीक है? तो सेंटेंस कुछ इस तरह से है, सुनिएगा। एक डैश लड़का था, वो डैश लेने गया, उसका डैश नीचे गिर गया, उस डैश लड़के को और एक डैश लड़का मिला, तो उस डैश लड़के ने उस डैश लड़के से कहा, तू मेरा डैश उठाएगा तो मैं तुझे आधा डैश दे दूंगा। तो हर एक डैश में एक वर्ड आता है और वो सेंटेंस पूरा कंप्लीट हो जाता है। मैं फिर से दोहराता हूं, एक डैश लड़का था, वो डैश लेने गया, उसका डैश नीचे गिर गया, उस डैश लड़के को और एक डैश लड़का मिला, तो उस डैश लड़के ने उस डैश लड़के से कहा, तू मेरा डैश उठाएगा तो मैं तुझे आधा डैश दे दूंगा। तो डैश में क्या है सोचिए। चलिए कुछ हाथ कॉन्फिडेंटली हाथ ऊपर कीजिएगा ताकि मैं समझ सकूं कि आपने बिल्कुल सही कहा है। चलिए दो हाथ मुझे नजर आ रहे हैं, आपका आंसर क्या है और आपका आंसर क्या है? और एक आंसर है जो सही है, मैं ये गलत नहीं कह रहा हूं, लेकिन और एक आंसर है जो बिल्कुल 100% सही है। इन्होंने कहा आम, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये गलत है, लेकिन और एक आंसर है जिसका 100% सही आंसर है। मैं फिर से दोहराता हूं अगर आपने सुना नहीं होगा तो। एक डैश लड़का था, वो डैश लेने गया, उसके डैश नीचे गिर गया, उस डैश लड़के ने और एक डैश लड़के से कहा, तू मेरा डैश उठाएगा तो मैं तुझे आधा डैश दे दूंगा। तो डैश में क्या हो सकता है बोलिए बोलिए। एक लड्डू लड़का था, नहीं, लड्डू से रिजेंबल्ड एक ऐसी चीज है, लड्डू स्वीट होता है, बराबर, स्वीट से रिजेंबल एक और एक शब्द है, एक वर्ड है, मैंने आपको हिंट दे दिया। एक मिठाई लड़का था, नहीं वो स्वीट, कौन है, क्या है, क्या है, क्या है, बोलिए बोलिए बोलिए। नहीं, मैंने हिंट दे दिया, आम बता चुके हैं, लेकिन और एक आम उन्होंने बता चुके हैं, और एक नहीं, नॉट एग्जैक्टली, नहीं, स्वीट काफी सारी चीजें होती है, उसमें से एक स्वीट है, मैं आपको आखिरी हिंट दे रहा हूं, जो हम लोग हर रोज इस्तेमाल करते हैं, नहीं, एक स्वीट है जो जनरली सभी लोग रोज हम इस्तेमाल करते हैं, रोज उसका इस्तेमाल, चीनी, बिल्कुल सही, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। आपको मैं नाम जानना चाहूंगा। स्वप्नगंधा मुकुंद माजगांवकर, स्वप्नगंधा मुकुंद माजगांवकर, स्वप्नगंधा जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, चीनी यानी कि शक्कर, और चीनी का और एक मतलब होता है चाइनीज। ओके, तो मैं अभी फिर से दोहराता हूं, स्वप्नगंधा ये आपके लिए, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। अभी मैं कहता हूं कि क्या है, एक चाइनीज लड़का था, यानी कि एक चीनी लड़का था, वो चीनी लेने गया, उसकी चीनी नीचे गिर गई, उस चीनी लड़के को और एक चीनी लड़का मिला, तो उस चीनी लड़के ने उस चीनी लड़के से कहा, तू मेरी चीनी उठाएगा तो मैं तुझे आधी चीनी दे दूंगा। इतना आसान था, लेकिन आपने कोशिश की, चॉकलेट कहा, लड्डू कहा, स्वीट कहा, आम कहा, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि आम भी पूरी तरह से गलत नहीं है, वो भी सही है। आम यानी कि एक जनरल, एक आम लड़का था, वो आम लेने गया, उसके आम नीचे गिर गए, उस आम लड़के ने और एक आम लड़के से कहा, तू मेरे आम उठाएगा तो मैं तुझे आधे आम दे दूंगा। वो भी सही था, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि 100% सही, जिन्होंने स्वप्नगंधा जी ने जो यहां पे आंसर दिया वो सही में वो जवाब सही दिया। तो चलिए अगले एक्टिविटी की ओर।